ਹੋ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਗਾਇਜ਼, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਫ਼ਰ ਆਪਾਂ ਬੁਲਟ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਵਾਲੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬਲੌਗ ਦੇਖੇ ਆ ਸਾਰੇ ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ। ਇਹ ਵਾਲਾ ਬਲੌਗ ਆਪਾਂ ਬੁਲਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਬੁਲਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਹੀ ਟ੍ਰਿਪ ਰਹੂਗਾ, ਜੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਕਿੱਥੇ ਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਸਫ਼ਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ੁਰੂ। ਅਤੇ ਇਸ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਚਾਰ ਮੈਂਬਰ, ਮੈਂ, ਸਰਵਣ ਵੀਰਾ ਅਤੇ ਦੋ ਜਣੇ ਸਾਡੀ ਪਟਿਆਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਵੇਟ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਮਿਲਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਲਦੀ। ਵੇਟ ਉਹ ਕਾਫ਼ੀ ਦੇਰ 'ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਦਰਅਸਲ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੇਟ। ਸੋਚਿਆ ਸੀਗਾ 5:30 ਵਜੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕੀਏ, ਪਰ 6:30 ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਦੋ ਲੜਕੇ ਆਪਣੀ ਪਟਿਆਲੇ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ 6 ਵਜੇ ਦੇ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ, 3-4 ਫੋਨ ਵੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। ਇਹ ਨੇ ਜੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ, ਗਗਨ ਜੀ, ਸਰਵਣ ਜੀ ਅਤੇ ਜਸਕਰਨ ਭਾਅ ਜੀ ਆਪਣੇ, ਅੱਧਾ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੀ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਲੇਟ ਫੇਟ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਤੇ ਜਾਣ ਲਈ। ਲਓ ਜੀ, ਟੀਮ ਮੈਂਬਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪੂਰੇ ਅਤੇ ਨਿਕਲ ਗਏ ਆਪਣੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਲਈ, ਜੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਆ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਹੀ ਸਫ਼ਰ ਆ ਇਹ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਹੀ ਟ੍ਰਿਪ ਹੋਊਗਾ ਚਹਿਲ ਸਿਟੀ ਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਸ਼ਿਮਲੇ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਘੱਟ ਕਰਾਊਡਡ ਏਰੀਏ ਵਾਲਾ ਹਿੱਲ ਸਟੇਸ਼ਨ ਚਹਿਲ, ਜੋ ਕਿ ਕਾਫ਼ੀ ਹਾਈਟ 'ਤੇ ਸਥਿਤ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਫ਼ਰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ। ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਰਾਈਡ ਕਰਨ ਦਾ ਕੁਛ ਆਨੰਦ ਹੀ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦਾ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਮਜ਼ੇ ਨਾਲ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ 8:30 ਅਤੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਰੋਸ ਕਰਕੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੋਲ ਹੈ ਇਹ ਉਰੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਗਗਨ ਅਤੇ ਸਰਵਣ ਜੀ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਉਣਗੇ ਅੱਗੇ, ਫਿਰ ਇਕੱਠੀ ਚੱਲਾਂਗੇ, ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਕਿਤੇ। ਆ ਗਏ ਨੇ ਜੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਦੇ ਰਾਈਡਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਵੇਟ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਮਿਕਸ ਏਰੀਏ 'ਚ ਸੀਗਾ ਇਹ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ਾ, ਜਿੱਥੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਸੀ। 15-20 ਮਿੰਟ ਵੇਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਤਾ ਸ਼ੁਰੂ। ਦਰਅਸਲ ਹੁਣ ਮੈਂਬਰ, ਟੀਮ ਮੈਂਬਰ ਇਕੱਠੀ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਸਵਾਦ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰਨੀ ਪਈ। ਪਿੱਛੇ ਕਿਤੇ ਰੁਕ ਗਏ ਹੋਣੇ ਪਾਣੀ ਵਗੈਰਾ ਲਈ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਇਕੱਠੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਤਕਰੀਬਨ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 'ਚ ਲਾਈਟਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਹਰ 10-15 ਸਕਿੰਟ ਬਾਅਦ ਤਕਰੀਬਨ ਲਾਈਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇੰਨਾ ਸਮਾਂ ਡਰਾਈਵ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿੰਨਾ ਲਾਈਟਾਂ 'ਤੇ ਰੁਕਣ 'ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਬੁਲਟ ਦੀ ਸਪੀਡ ਹੈਗੀ 60-70 ਮਜ਼ੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ, ਪਿੱਛੇ 80-85 'ਤੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਤਦੀ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ ਆਪਣੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਆਪਾਂ ਬਰਾਬਰ। ਪਹਾੜ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ, ਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ, ਸਭ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਮਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਆਪਣੇ ਸਫ਼ਰ 'ਤੇ, ਕੋਈ ਸਾਈਕਲ 'ਤੇ, ਕੋਈ ਬਾਈਕ 'ਤੇ, ਕੋਈ ਕਾਰ 'ਤੇ, ਜਿਸ 'ਚ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਨੰਦ ਆਉਂਦਾ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੀ ਮਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬਾਈਕ 'ਤੇ ਹੀ ਸਫ਼ਰ ਕਰਾਂ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਹਾੜਾਂ ਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਅੱਗੇ ਵਾਲੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਬਲੌਗ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਬਾਈਕ 'ਤੇ ਹੀ ਦਿਖਣਗੇ। ਸਵੇਰ ਸਵੇਰ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਉਣ ਕਰਕੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੁਣ ਪਹਾੜਾਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਘੱਟ ਹੋਵੇ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਨੰਦ ਆ ਰਿਹਾ ਬੁਲਟ ਚਲਾਉਣ ਦਾ। ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਸ਼ਿਮਲੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੋਈ,
आज एक टीम मैंबर अपना हाफ स्लीव टी शर्ट च अगे जाके जो ठंड होगी तो इन्हों का मुश्किल हो जाएगा। लो जी चंडीगढ़ शिमले हाईवे ते एक बहुत ही सोहना बनाया हुआ पार्क जिथे आटोमैटिक ब्रेकां दो लग गई ने बुलटा दियाँ थोनों दिखाने पार्क आ गया। आई लव हिमाचल जिन्नी बार भी इस रोड तो लंघिया शिमले जाते हुए कसौली जाते हुए तो इस जगह तो जरूर रुकिया। दरअसल पार्क सोहना ही इन्ना है कि उसे तो रुके बिना इनू पूरे फोटोशूट करे बिना लंघे ही नहीं जाता। बहुत ही सोहनी जगह है। तुसी भी जे कभी भी शिमले जा कसौली जाने हो तो परमाणु तो 5-6 किलोमीटर अगे है पार्क उरे जरूर रुक के जाओ। पार्क तो अगे का सफ़र करता शुरू अपा। बहुत ही सोहना पार्क बनाया गया हिमाचल सरकार द्वारा जिन्हें भी टूरिस्ट ने तकरीबन रुके ही जाते हैं उरे तो अगे। तो बाकी है कि सफ़र अपना मज़े नाल ही करना चाहिए। थकान वगैरह भी उतर जाती है जिते भी आप सोहनी जगह पर रुकते हैं थोड़ा जहा इधर उधर देखते हैं। वधिया माहौल सीगा तकरीबन 10:30 बज गए ने तो किसी चंगे ढाबे की वेट की जा रही आए तो ब्रेकफास्ट किया जाए क्योंकि सवेरे बिना ब्रेकफास्ट वगैरह तो चल पे सी एक एक चाह का प्याला पी के। हूँ मिल गया जी पंजाबी ढाबा तो उदो देखते खाने में कुछ पंजाबी मिलता कि नहीं मिलता। इच्छा तो है परौंठे तो चाह दी देखते अंदर जाके परमाणु तो 10 किलोमीटर अगे। पूजा होने लगी है परौंठे आ गए हैं नाल दही है चार है। सवेर का कुछ नहीं खाया सी अंदर चूहे तो उठ पे ने ढिड च 6:30 बजे से उठे पे हैं। चाह नाश्ता करन तो बाद हुण अगे का सफ़र करांगे तय पंजाबी ढाबा अपना जिथे आप तंदूरी परौंठा दही चाह का ब्रेकफास्ट किया। दोबारा तो हो गया जी सफ़र शुरू शिमला चंडीगढ़ हाईवे का। आप खंडा घाट तक इसी हाईवे से चलांगे उत्थे दी आप चहल जान का अलग रस्ता जो उसते अपना सफ़र तय करांगे। उत्थे तक शायद डबल हाईवे बनया हुआ सारा शिमले नूं जो जा रहा। एक होर टोल प्लाजा आ गया जी ये 5वां टोल प्लाजा है पटियाले तो आते हुए। हर 20-25 किलोमीटर बाद टोल प्लाजा तकरीबन आ ही रहा है। पूरे 1 वे हो गया रोड बहुत ही सोहना दृश्य दिखते हुआ। शांति तो सफाई है बहुत ज़्यादा रोड के उत्ते मज़े नाल असीं भी चल रहे हैं पूरा। बहुत ही सोहनी जगह जिथे फोटो शूट लिए रुके हैं थले हनुमान जी की मूर्ति जय हनुमान। हेलमेट के बाल वगैरह खराब हो जाते हैं। बहुत ही सोहनी जगह थले तुसी देख सकते हो हनुमान जी की मूर्ति। लोकेशन अच्छी सी फोटो शूट लिए रुके हैं और एक एक दो फोटो खिंचांगे फिर अगे का सफ़र करांगे तय। सेम जिवें शिमले च जाकू टैंपल बनाया हुआ हनुमान जी का उदा दी मूर्ति थले भी बनाई हुई है मंदिर होगा
बहुत ही उच्ची सीगी, बहुत ही सोहना मंदिर दिख रहा सी उपर दी, हनुमान जी की मूर्ति दिखती हुई। बुलट की स्पीड हुई पे इस टाइम 70, डबल रोड करके नाल दे आ गए ने अपने मैंबर चेस करते हुए सानू, साढ़े नाल दे मैंबर ध्यान उन्हां दी साइड चल गया सीगा, नाल क्रॉस करके गए ने बड़ी नज़दीक दी। रस्ते जाते हुए काफ़ी सारे राइडर मिल रहे ने जो कि अपना अपना सफ़र तय कर रहे ने, कोई साइकिल ते भी सीगे काफ़ी ज़्यादा सवार, साइकिल सवार बाईसाइकिल ते अपना सफ़र करते हुए। सोलन पहुँच गए हैं जी, ये भी एक बहुत ही सोहना शहर है हिमाचल का सोलन, ये भी तकरीबन सारे बारों बार बाईपास जा रहे हैं, पहाड़ा च भी हुण बाईपास बन गए ने, बारों बार ही तकरीबन फोर लाइन कड़े हुए ने, शहर के विच नहीं जाना पैंदा। तकरीबन इस तो 12-13 किलोमीटर ही है खंडा घाट जिथे की आप अलग सफ़र तय करा चहल का आना शिमले वाले हाईवे तो लग जाके, तकरीबन 10 मिनट ही लगन गए हम सानू उरे तो उत्थे तक पहुँचन लई। सोलन ब्यूटी ऑफ हिमाचल एक बहुत ही सोहना शहर, आप खंडा घाट पहुँच गए जी, उरे तो सफ़र तय होगा अलग हूँ, ये जो सीधा हाईवे है ये शिमले में जा रहा है, आप दूसरी साइड जाना है, छोटा लिंक रोड जै यही चहल घूम के अगे कुफरी नूं भी चलिया जाता है, साड़ी वेट कर रहे हैं साढ़े ग्रुप मैंबर सरवन सिंह जी दसकरन भाजी अपने। खंडा घाट स्टेशन तो जाती हुई यह टॉय ट्रेन, चार की डब्बे ने पर एक अलग सफर, उपरों भी लंघ गई टॉय ट्रेन। खंडा घाट सामने रोड शिमले में जाता, आप इधर नू जाना चैल नू, बस जाओ ट्रेन जाओ अपनी वाइकल जिस मर्जी से आओ, थानू उरे तो ही सफ़र लग होगा, उरे तो ही सफ़र लग होएगा।
खंडा घाट तो अधे घंटे का सफर तय करके साधु पुल नाम की जगह आई है। एक सोहना माहौल बनया हुआ उरे भी सारा अश्विनी नदी के किनारे ते है जी। ये कैंपिंग वगैरह का पूरा अरेंजमेंट है उरे, देखते हैं खड़ के की है। बाकी होली का अज दिन है, लोग होली भी मना रहे ने। ये जगह चहल तो पहला आती है साधु पुल, जिसे खंडा घाट तो 12 किलोमीटर कैंपिंग वगैरह बोनफायर होता रात को, जो किसी ने कैंपिंग करनी है बोनफायर करना है। सोहनी जगह जो रात वगैरह बितानी है वो भी बिताने का पूरा अरेंजमेंट है। होटल वगैरह है उरे, जो टेंट वगैरह जो कैंप कर कैंपिंग करनी आप उत्थे भी रह सकते हैं। अश्विनी नदी छोटी जी, बरसात च दरअसल होंगे इस पानी, इस टाइम का मेरा 4-4 इंच मसा पानी है अश्विनी नदी च। भाई होली का त्यौहार इंजॉय करते हुए और भी काफ़ी सारे लोग सीगे जो रंग नाल भरे हुए थे उरे होली खेडते हुए। अज होली ये दिन बनाया हुआ है, लोग फुल इंजॉय कर रहे हैं। मुंडे जिप्सी लेके आए हुए हैं भाई उन्हें। बाकी अपना सारा खाण पीन का सारा अरेजमेंट हैगा उरे, जो अभी अपना लिया के उरे कुकिंग करनी अपना भी कर सकते हो। उपरली साइड भाई चिकन चुकन बनाई जाते थे। बाकी पूरा माहौल रंगीन होया वैसे उरे होली के नाल। अज रोड के उत्ते ही है, बस अद्धा किलोमीटर भी नहीं होना थले नूं जाके खंडा घाट थोड़ा चहल नूं जांदा रोड। बंदे सारे रंगीन होए पे ने रंगा नाल, ते आपां चलांगे अगे हुण चहल नूं जी। आ जिहड़े तुहानूं हरे हरे शैड दिखदे ने इहदे परले पासे वाली सारी प्रॉपर्टी पटियाले दे राजा कैप्टन अमरिंदर सिंह जी दी है। इन्हां दी काफ़ी प्रॉपर्टी है इधर चहल डोची दे नेड़े नेड़े। दरअसल सारा चहल शहर ही इन्हां दे दादा जी भुपिंदर सिंह जी ने वसाया होया। एक महल इन्हां दा चहल दे विच भी है जो कि इन्हां दे दादा जी भुपिंदर सिंह जी ने बनाया होया सी। महल दे विच जाके तुहानूं नाल महल दिखावांगे, नाले उहदे इतिहास बारे कुछ गल्लां करांगे किदां दे क्यों वसाया गया चहल शहर सारा, ते उत्थे अपना परसनल महल क्यों बनाया गया महाराजा भुपिंदर सिंह जी दे द्वारा। एक बहुत सोहनी जगह दिखी सी तां रस्ते च रुक गए फोटो फोटो खिंच रहे ने। इहदा नाम है जी लाल किला। आ लोकल संटी जा रहे थे, इन्होंने पूछा की चीज़ है, इन्होंने दसा जी लाल किला पर अंदर जाने की मनाही होगा, गेट वगैरह बंद हो पाया। बुलट से जाने का तंत्र यही है कि जितनी भी सीधी जगह दुखी होता थकावट के कारण अपने आप रुक जाता, थोड़ा आराम भी कर लेता, मतलब जगह में भी तसली बख्श देख लेंगे। कार चलो अपना आराम में बैठे होंगे, बने अगर ध्यान होंगे बंदा आराम में लंघी जाता अगे अगे बख्श घूम फिर भी बनते अपना। बहुत ही सोहना महल जहाँ बना रहे सुंदर साहब
ज़्यादातर लोग शिमले कुफरी वगैरह घूम के वापस जाते हैं। घट क्राउड वाले एरिए आना उ लोग इधर नू आते हैं। जगह बहुत सोहनी है, रस्ता भी बहुत वधिया। चहल तो 2 किलोमीटर पिछे आ, तो आई देखो चहल की खूबसूरती कितनी हरियाली है जगह च। मटर की खेती बड़ी मकदार से की गई है, तो उसके बाइक ने शेड तो सामने लगे जिन्ना भी थोनों एरिया दिख रहा पोलोथीन कवर कराया होया। ये थले मटर की खेती करी हुई है, उसनों सारा कवर अप कराया होया। तो वो सामने है क्रिकेट का ग्राउंड, जूम की है फुल जो थोड़ा नज़र आया तो जिदा थानू दस्या मौसम का कोई पता नहीं चलता। पिछे सारे एरिए धुप सी, तो उरे बारिश भी हुई हुई लगती है, जो पहले बारिश हुई होती है सड़क वगैरह गिलिया पे ने सारिया। तभी कही हों कि जड़े मर्जी मौसम जाओ रे अपनी एक अद्धी जैकट ज कोटी वगैरह कोई नाल लैके आनी चाहिए है। और तो एक मिनट च मौसम बदल जाता किसी भी पहाड़ी इलाके च पता नहीं चलता। गर्मी तो परेशान हो गए पहाड़ी इलाके ठंडे इलाके चलता है, ठंड का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। जगह से आके थोनों पहले 10 रुपए की पर्ची कटानी पेगी चैल दी एंट्री से, आप करा ली एंट्री। पहले उधर चलते हैं पैलेस, चैल एंट्री हो गई है जी। फिर कुफरी इधर है ना, कुफरी का थले है थले ली थोनों गलबात तो पता ही लग गया होना। सामने वाले पासे है काली माता मंदिर जिन्होंने काली टिब्बे के नाम ना ही जाना जाता है, तो इधरले साइड है पैलेस महाराजा पैलेस है जिहड़ा तुहानू बारे तुहानू दस्सिया सीगा पहला। तो असी जा रहे काली टिब्बा मंदिर जो कि चैल की सब तो ज़्यादा हाइट पर है, तकरीबन कहते कुफरी जिन्ना हाइट पर है ये मंदिर, जिन्ना कुफरी हाइट जिन्नी हाइट उन्नी हाइट है मंदिर की है। तो उत्थे जो हाइट है जीरो लैवल हो जाती है, थोड़ा चारे पासे खाइया ही खाइया दिखनगे उत्थे जाके, बाकी जाके देखते हैं किदा का लगता उत्थे का मंदिर। रोड देख सकते हो तुसीं, जमी निक्का जिहा रोड है, आनंद बहुत आ रहा बाइक चलाउण दा। इत्थे लो जी मंदिर दे विच हो गई है एंट्री, राइट साइड तो मंदिर की एंट्री है, तो सामने जो परले पासे जो घूम के आता रस्ता लैफ्ट साइड तो वन वे बनाया गया उरे रोड, वाइट मार्बल ही मार्बल लग्या होया। काली का टिब्बा मंदिर तकरीबन 15 मिनट ही लगे ने, नेड़े ही है चहल तो। अपने पंजाबी भरा पंजाब तो ही आए हुए, सानू साधु बुल भी मिले सी, बाकी थोनू उपर का दिखाने दृश्य। जय माता राणी, ये मंदिर है जो सारा मार्बल नाल बनया हुआ, वाइट एंड ब्लैक मार्बल, श्री काली माता जी का मंदिर बहुत ही सोहना। चैल की सब तो ज़्यादा हाइट पर बनया हुआ यही स्थान है काली माता जी का मंदिर। जय माता जी की, लक्ष्मी नारायण जी का मंदिर। शिवलिंग शिव शंकर ओम नमः शिवाय, सारा तकरीबन देखो सारा मार्बल ही मार्बल लग्या होया। आ देखो ये कितनी ज़्यादा हाइट से, सारिया इस तो जिन्हें भी चोटियां सब तो सारिया इस तो नीचे लग रही ने,
बदलां रंग देख सकते हो उपर एवं लगता किसी भी टाइम बारिश आ सकती है। तो बहुत सवर तो साफ हो जे तो शिमले तक के पहाड़ एकदम साफ दिखते रहे, शिमला सिटी दिखती है उरे तो। व्यू देख सकते हो तुसी चारों पासे दे, चारों साइडा उरे तो दिखदी है एकदम साफ नीचे रो। इधरले पासे मंदिर नीचे छोटा जहा वसया होया चैल शहर, तो सामने वाले पासे धुंद वाले बदल ने, इधर धुंद जी है उधरली साइड शिमला क्योंकि उधर तो 60 किलोमीटर दूर है, कुफरी उधर तो 30 किलोमीटर से 25-30 किलोमीटर अगे उस तो शिमला है। उधरों भी जा सकते हो जो वापस ही खंडा घाट होके उतों भी जा सकते हो शिमले। जय माता दी। हुण असी इस तो अगे का सफ़र तय करांगे पैलेस वाल दा, क्योंकि मौसम भी खराब हो रहा है, मीह किसी भी टाइम आ सकता है, बदल एकदम काले बने हुए ने। बदल देख सकते हैं कितने काले बदल आए ने, चैल सिटी की होगी ये एंट्री, छोटा जा शहर है तकरीबन पर बहुत ही सोहना बनाया हुआ है, शांतमय इलाका है, ट्रैफिक तो क्राउड बहुत ही ज़्यादा घट है। हरियाली ओ हरियाली है चारों पासे तकरीबन। अभी बई साढ़े तरह कोई घूम आए हुए ने मोटरसाइकलों से। यह है जी चैल दी छोटी जी मार्केट, हिमाचल रोडवेज बस आती हुई। अब बस इन्नी की मार्केट आई है जी चैल दी, 250-250 मीटर के एरिया बनया हुआ तकरीबन। असी जावे सीधा दा पैलेस च, साडे ग्रुप मैंबर भी साडे नाल नाल ही चलते हुए। सरवत गगन जी ये है जी पैलेस का गेट जिथे दी लवेंगे असी टिकट, 200 रुपया पर परसन टिकट है जी। पहला 100 रुपया होंगी सी जो पिछली बार आए थे उरे, हूँ 200 रुपया कर दिता गया। टिकटा लैके कर लिए जी एंट्री, बच्चों लिए खेडने लिए पार्क तो स्टेडियम का भी बनाया हुआ छोटा जा। पहला ये प्रॉपर्टी महाराजा भुपिंदर सिंह जी की होंगी सी, अगे पीढ़ी दर पीढ़ी चलते हुए 1974 च उन्होंने प्रॉपर्टी हिमाचल गौरमेंट को बेचती सी, तो हुण इसनों एक टूरिस्ट प्लेस बना दिता गया जिसकी एंट्री टिकट 200 है। तो बाकी खाण पीन का सारा अलग अरेजमेंट है उरे, तो होटल वगैरह भी जिस रहना चाहते हो तो रह सकते हो। पार्किंग के सामने तो ही एंट्री पॉइंट है, CCTV फुटेज। किंग्स डाइनिंग रेस्टोरेंट इधर है, रॉयल बार साइड है जी, वाशरूम वगैरह सीधा ही बनाए गए ने।
यह महल महाराजा भुपिंदर सिंह जी ने बनाया सीगा। कॉन्फ्रेंस हॉल इधर दी साइड बार एरिया पैक पुक लान का अरेंजमेंट बनाया हुआ सारा। दिन दिहाड़े ला घट ही रहे ने बंदे पैग। राजकुमारी स्वीट 215 नंबर। सब तो घट किराया रूम का 5000 रुपया तो वो तो वह 25000 खाना पीना अलग तो। बहुत ही सोहनिया सोहनिया पेंटिंग लगाई है ने अंदर। बार बारिश भी हो गई है शुरू। गार्डनिंग मौसम बिल्कुल साफ सीगा जी और हुण जो है बारिश पूरी जोर शोर पै रही है जिस करके हुण सानूं थोड़ी वेट भी करनी पै रही है। बारिश रुकेगी फिर ही जा होएगा। सवेरे का कोई संभावना नहीं सी बारिश वगैरह की। हुण तुहानूं लैके चलदे किंग्स डाइनिंग हाल च क्योंकि दुपहर के खाने का भी समा हो गया। रोटी पानी इधर खा सकते हो। खुला डुला प्रोग्राम बनाया गया तकरीबन 1 घंटे तो उपर का समा हो गया बारिश पैंदे हुए तो हुण थोड़ा थोड़ा इन्होंने ओलिया का भी रूप ले लिया। मिक्स जहा ही हो रहा स्नोफॉल तो ओलिया ने बारिश तीनों चीज़ा कट्ठिया ही क्योंकि जेडे ओले ने बजते हुए महसूस होंगे ने। आखो जी नीचे कि बर्फबारी कट्ठी हो गई सारी बर्फ। बारिश रुक गई है जी तो थोड़ा हम गार्डन वगैरह दिखाने। देखो जी कि बड़ा गार्डन बनाया हुआ उरे। जे गल करिए इस पैलेस के इतिहास की तो थोड़ा दसिए महाराजा भुपिंदर सिंह जी ने बनाया सीगा ते क्यों बनाया सीगा। इसकी जो कहानी है बहुत ही विवादा नाल भरी हुई है तो उस ना ही छेड़िया का चंगा उन्हां दी परसनल लाइफ सी जो भी सीगा। बाकी महल बहुत ही सोहना बनाया हुआ है। पहला भुपिंदर सिंह जी आप रहिंदे सीगे उरे। आई लव चैल हुण भी तकरीबन लोग महीना महीना आ जाते हैं उरे छुट्टियां कट्टण लई शांति जां टाइम बतीत करन लई। हुण सफ़र तय कर लिया जी वापसी का। देखो जिवें सड़क ते जी बर्फ ही बर्फ पई हुई है खिलरी। तो यह है जी छोटी जी चहल की मार्केट जिथों लड़ींदिया सारिया समान मिल सकता। पर सब तकरीबन 5 का बज गया तो एक बार चाह का प्याला पीवे कुट कुट तो फिर करा अगे तो वापसी का घर का सफर तय। सू मिल गया एक स्वीट शॉप जिथे असी समोसे तो चाह का सेवन लवेंगे। हूँ आप तो असी खाना पीना खा लिया सारा। हम मोटरसाइकिल भी तेल लगे से पवा बहुत ही सोहना व्यू। उरे दुनिया का सब तो हाईएस्ट स्टेडियम भी है क्रिकेट का ग्राउंड जो कि थोड़ा मौसम खराब होने करके नहीं दिखा पाए।
पूरी दुनिया का सब तो ज़्यादा हाइट पर बनाया हुआ क्रिकेट का स्टेडियम। बाकी हरियाली देख ही सकते कि उरे तो सामने की छुपता होया सूरज ते नाल ही ब्लॉग दी भी करांगे समाप्ति ते जल्दी थोनू मिलांगे अगले सफर ते। धन्यवाद, थैंक यू।